बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे सैलेड की एक नई रेसिपी शेयर करने जा रहा हूँ। ये है फिलिपिनो चिकन मैक्रोनी सैलेड। सैलेड बनाने से पहले मैं आपको मैक्रोनी और चिकन को कैसे टेस्टफुल बॉयल करना है, कैसे चिकन का टेस्ट मैक्रोनी में आएगा, वो भी आपको किचन में बताऊँगा। आइए देखते हैं पहले किचन में हम चिकन को कैसे बॉयल करेंगे और मैक्रोनी को कैसे बॉयल करेंगे। जी नाज़रीन, फिलिपिनो चिकन मैक्रोनी सैलेड के लिए जो ये आधा किलो बोनलेस चिकन लिया है, जिसको नमक और सिरके के पानी के साथ अच्छी तरह वाश कर लिया। आधा घंटा नमक और सिरके के पानी में ये पड़ा रहा है। अब आपने इसको बॉयल करना है। इतना पानी लेना है कि इसी पानी में चिकन भी बॉयल होगा। फिर चिकन निकालने के बाद इसी पानी में हम मैक्रोनी बॉयल करेंगे कि चिकन का टेस्ट मैक्रोनी में भी आए। सबसे पहले पानी बॉयल हो रहा है, इसमें थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, क्योंकि आपके चिकन में नमक और काली मिर्च का टेस्ट ठीक है। जितना नमक आपको पसंद है उस हिसाब से आप काली मिर्च और नमक ऐड कर देंगे। पानी में बॉयल आ गया है और ये अब इसमें जो बोनलेस आधा किलो चिकन लिया है, 1 किलो मैक्रोनी है मेरे पास, तो आधा किलो चिकन लिया है, इसको बॉयल करेंगे। इतना बॉयल करेंगे कि ये ईज़िली से शेड हो जाए। ठीक है, शेड करेंगे चिकन को। ये चिकन बॉयल हो जाए फिर मैं आपसे दोबारा मिलूँगा। इतना पानी आपने लेना है कि इसी पानी में आपने मैक्रोनी भी बॉयल करनी है। इंतहाई आसान ये रेसिपी है, नई रेसिपी है सैलेड की। तो ये चिकन बॉयल हो जाए फिर मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ। जी नाज़रीन, 15 से 16 मिनट हो गए चिकन को बॉयल होते हुए। आपने चिकन को अच्छी तरह बॉयल करना है, क्योंकि हमने जस्ट इसको क्या कहते हैं, रेशे करके सैलेड में ऐड करना है। अगर ये सख्त होगा फिर आपको महसूस होगा कि कच्चा है। इसको अच्छी तरह आपने बॉयल करना है। इसको हम इस पानी से अब निकाल देंगे। अच्छी तरह बॉयल हो चुका है, मैंने चेक कर दिया है। इसके रेशे बनाएंगे, ठीक है, श्रेड करेंगे। देखिए चिकन अच्छी तरह ये बॉयल हो चुका है। अब आपने तो ये हमारा फिलिपिनो चिकन मैक्रोनी सैलेड है, जो फिलिपाइन की डिश है, बड़ी मशहूर है। इसके मैक्रोनी में टेस्ट लाने के लिए जो सूप बना है हमारा, ठीक है, देखें, जिसमें चिकन बॉयल हुआ है, इसी पानी में हमने ऐड करना है मैक्रोनी। स्टीम से मोबाइल का कैमरा ब्लर हो गया है, लेकिन बस आपको समझाने का मकसद यही था। इसी पानी में हम चिकन का एक पीस रह गया, इसी सूप में, इसमें काली मिर्च नमक, इसमें हम मैक्रोनी ऐड कर देंगे। 1 किलो मैक्रोनी ली है मैंने, आधा किलो चिकन। बाकी लवाजमात भी आपको बताएंगे, लेकिन किचन में गर्मी है, ये चीज़ें बॉयल हो जाएं तो वो मैं खुली जगह आपको बताऊंगा किस तरह आपने सैलेड मिक्स करना है। बस जब भी आपने बनाना हो ये चीज़ें बॉयल करके फ्रिज में रख दें तो फटाफट ये बन जाएंगे। बस आप फ्लेम तेज़ कर देंगे। मैक्रोनी बॉयल करना सबको आती है, इस पर नमक भी है, इसमें काली मिर्च भी है, चिकन के सूप का जायका भी मैक्रोनी में चला जाएगा। मैक्रोनी बॉयल हो जाए, मैक्रोनी बॉयल करना सबको आती है, ठीक है। स्पैगेटी हो गई, मैक्रोनी होगी, पास्ता हो गया, इतना इसमें कोई साइंस नहीं है। बस मैक्रोनी बॉयल होती है, चिकन ठंडा होता है, इसको श्रेड कर देता हूँ। फिर मैं ओपन जगह में इसको मिक्स करने का तरीका बताऊँगा कि क्या क्या इस सैलेड में जाता है। यूनिक चीज़ किशमिश इसमें ऐड करेंगे। ये मैक्रोनी बॉयल हो जाए फिर मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज आपसे एक सैलेड की नई रेसिपी शेयर करने जा रहा हूँ। यह है फिलिपिनो चिकन मैक्रोनी सैलेड। इंतहाई आसान और बहुत जल्द ये सैलेड बन जाता है। सैलेड आपने बहुत मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बनाया होगा, लेकिन ये सैलेड इंतहाई आसान और बहुत जल्द बन जाता है। इसके लिए जो चीज़ें मैंने ली है, मैंने तकरीबन 1 किलो मैक्रोनी ली है, आधा किलो चिकन लिया है बोनलेस, जिसको मैंने बॉयल किया है, श्रेड कर चुका हूँ इसको। 1 पाव किशमिश लिए काली, इसको अच्छी तरह वाश कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, आज मैं आपसे एक सैलेड की नई रेसिपी शेयर करूंगा। इस सैलेड को आप फिलिपिनो मैक्रोनी चिकन सैलेड कह सकते हैं या फिलिपिनो चिकन मैक्रोनी सैलेड कह सकते हैं। इंतहाई आसान और बहुत जल्द बन जाता है। इस सैलेड के लिए मैंने 1 किलो मैक्रोनी ली है, जिसको मैंने बॉयल कर लिया है। आधा किलो चिकन लिया है, ठीक है, इसको मैंने श्रेड कर दिया है। जैसे मैंने आपको किचन में बताया कि चिकन को कैसे बॉयल करना है और मैक्रोनी को कैसे बॉयल करना है।
ऑलिव ब्लैक भी ले सकते हैं, ग्रीन भी ले सकते हैं। मैंने ग्रीन लिए, इससे सैलेड में बहुत ही अच्छा एक सोर टेस्ट आता है, पिकल का टेस्ट आता है, ये आपने ज़रूर ऐड करना है। एक पाव गाजर ली है जिसको बॉयल नहीं किया, जिसको मैंने कद्दूकश कर लिया, ठीक है। और एक पाव ही मैंने काली किशमिश ली है जिसको अच्छी तरह वाश किया, इसमें बहुत मिट्टी होती है। तो बहुत इंतहाई आसान ये फिलिपिनो चिकन मैक्रोनी सैलेड बनता है। इसमें मेयोनीज़ जितना आपको पसंद हो आप ऐड कर सकते हैं, क्रीम ऐड कर सकते हैं, और काली मिर्च और नमक इसमें जाएगा, और चीनी आपको पसंद हो चीनी भी ऐड कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि इसको फाइनल लुक कैसे देंगे। नाज़रीन, चिकन मैक्रोनी सैलेड को असेंबल कैसे करना है, जैसे मैंने किचन में आपको बताया कि आपने मैक्रोनी और चिकन को कैसे बॉयल किया, उसके बाद ये ठंडी होगी, ठीक है। ठंडे पानी से हम इसको गुजारते हैं कि इसकी कुकिंग बंद हो जाए। तो इसके बाद आपने इसमें एक खुला बर्तन लेना है जिसमें मिक्सिंग अच्छी हो। तो 1 किलो मैक्रोनी थी, कोई भी शेप ले, मैंने एल्बो ली है। ये मैंने अच्छी तरह वॉश करने के बाद इसमें 1 पाव काली किशमिश ऐड कर दी है मैंने। अब इसके बाद जो आधा किलो चिकन बोनलेस लिया था श्रेड किया हुआ, इसको ऐड कर देंगे। आपको जितना पसंद हो ग्रीन ऑलिव सीडलेस, इसको मैंने कटिंग में भी आता है, मैंने इसको कट कर दिया है। आपके पास कटिंग में तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 पाव गाजर जिसको कद्दूकश किया, बॉयल करने की इसको ज़रूरत नहीं है। अब आपने इसमें काली मिर्च टेस्ट के मुताबिक ऐड कर देनी है, और साल्ट ऐड करना है टेस्ट के मुताबिक। ज़हन में रखना है चिकन को बॉयल करते हुए ऐड किया था, और मैक्रोनी उसी पानी में बॉयल हुए, तो साल्ट ज़्यादा ना हो जाए। चिकन ऐड करने के बाद, गाजर ऐड करने के बाद आप चीनी का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, साबुत चीनी भी 2 टेबलस्पून, क्योंकि इसमें डिज़ोल्व हो जाएगी। इसके बाद आपने इसमें क्रीम का एक पैकेट ऐड करना है। क्रीम का पैकेट ऐड करने के लिए आपके पास जो क्रीम हो, इसका आज मैं आपको तरीका बताता हूँ कि आराम से सारा क्रीम निकल जाएगा। डब्बे के साथ क्रीम अटैच नहीं होगी, मुश्किल हो जाता है, क्रीम ज़ाया होती जब, ठीक है। आपने ऊपर से कट कर दिया, जस्ट आपने एक यहाँ से, एक यहाँ से, ठीक है, ये कर देना है, छोटे 2 कट लगा देने। अब आप जब इसको करेंगे तो ये सारा आराम से निकल जाएगा। ये देखें, डब्बे के साथ लग पूरी, ये देखें डब्बा आपको बिल्कुल क्लीन नीट हो जाता है, ठीक है। इस तरह आपने क्रीम निकालनी है। क्रीम निकालने के बाद अब आपने इसमें मायोनीज़ ऐड करनी है। इसमें तकरीबन जितना मायोनीज़ ज़्यादा होगा उतना ये अच्छा बनेगा। मैं इसमें तकरीबन आधा किलो मायोनीज़ ऐड करूँ, फिर मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ। नाज़रीन, मायोनीज़ ऐड करने के बाद, क्रीम ऐड करने के बाद आपने इसको अच्छी तरह मिक्स कर देना है। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो तो मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँ। अगर मुझे ज़रूरत पड़ती है और मायोनीज़ की तो मैं इसमें और भी ऐड करूँगा। इसमें कोई फ़िक्स नहीं है, आपने जितना ऐड करना है आप तक है। क्रीम आपने ज़्यादा ऐड नहीं करनी, मायोनीज़ जितनी इसमें ऐड हो जाए। क्रीम मैंने फ्रिज में रखी थी, ठंडी हुई हुई है, तो इसलिए ज़रा मिक्सिंग मुश्किल है। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँ तो फिर मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक बताता हूँ सैलेड की। नाज़रीन, अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हमारी फिलिपिनो चिकन मैक्रोनी सैलेड बिल्कुल रेडी है। आप इसको चिल करके सर्व कर सकते हैं। दो चीज़ें आपको बताऊंगा कि आप इसको चिल इस्तेमाल करें, और दूसरा मैक्रोनी जितना आप ज़्यादा या कम, इसमें कोई हार्ड एंड फिक्स रूल नहीं है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें मायोनीज़ ऐड कर सकते हैं। इस दुआ के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ कि अल्लाह पाक आप सबके वालिदैन को लंबी ज़िंदगी और सेहत दे, और जिनके वालिदैन फ़ौत हो चुके हैं अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। अल्लाह हाफ़िज़।